यार फ्यूचर में अगर मेरे बच्चे मेरी टिकटॉक की आईडी देखेंगे तो क्या सोचेंगे, अब्बा भी खुसरा पैंट चोट। सबसे पहले तो तमाम तरशीही अवाम को मेरा सलाम। तो भाई और उनकी प्यारी प्यारी बहनों, कैसे हैं आप सब। अगर किसी को कोई मसला है या फड्डा वड्डा है तो भाइयों ने कराते आपको मशवरा दे रहा हूँ, मुझसे रब्ता बिल्कुल ना करें। तो गाइस वीडियो के शुरू में तो आप देख ही चुके होंगे कि आज मैं टिकटॉक के पोनी वाले सस्ते खुसरे के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जिसने टिकटॉक पर अपनी फैशन फैला रखी है और उस आदमी का लेवल ही कुछ हो रहा है। लेकिन गाइस दुख तो इस बात का कि ये सस्ती खुसरी एक वीडियो में गिल्ली चुमी करते पकड़ाई गई है। हाँ, अब आप सोच रहे होंगे कि जो काम आपके पूरी तरह मर्द होने के बावजूद आपसे कभी नहीं हुआ वो इस पोनी वाले खुसरे ने कैसे कर लिया। तो गाइस टेंशन ना लें, मैं आपको समझाता हूँ। ये सस्ता खुसरा आपकी सोच से ज्यादा लड़कियों के साथ तो सिर्फ कोलैब कर चुका है। यकीन नहीं आता तो ये देखें। पहले तो मुझे लगता था कि ये महलूक लड़कियों को अपने साथ की लगती है, इसलिए लड़कियों ने इसे अपने साथ लगा रखा है। लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि मैं गलत था, क्योंकि लड़कियों ने इससे नहीं, इस आदमी ने लड़कियों को अपने साथ लगा रखा था। अगर यकीन नहीं आता तो ये वीडियो देखें जरा। सही खेल गया बेंच। और बीबी, जो बंदा पीछे से लड़का, साइड से लड़की और सामने से खुसरा नजर आता है, उससे बंदा कोई क्या तवक्को रखे। और बदनाम होना क्या, बदनाम तो हो गई हो, क्योंकि जिसके साथ ये पूल डांस किया ना, ये खुसरा पैंट चोट। लेकिन ये ऐसा कोई रीसल खुसरा है ना कि ये इस लड़की वाला कॉस्ट्यूम पहन के मंजरे आम पर आ गया था। फिर इस वीडियो की वजह से इसे वो माओ बहनों की गालियां पड़ी कि मत पूछो, लेकिन फिर भी ये बोलता है। वैसे आपके कभी वही चीज दोबारा पूछूंगा आपसे, दिल में आती है क्या? मैं करने को मैं फिर कर लूंगा, मुझे क्या। अच्छा, आप अभी भी कर दूंगा, मुझे किसी से क्या। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। खैर गाइस, इस बात को तो छोड़ें। हैरियत की बात तो ये है कि इसकी वीडियो लीक होने के बाद इस पोनीदार खुसरे में जब मैंने इंटरेस्ट लेना शुरू किया तो मुझे पता लगा इस भाई बहन जो भी है इसकी एक टीम भी है। जिस टीम का नाम फैंटास्टिक खुसराज है, और ये टीम 4 लोगों पर मुश्तमिल है, जिनमें से एक पोनी वाला खुसरा है और बाकी 4 सादे खुसरे हैं। लेकिन इन चारों में कुछ चीजें कॉमन भी हैं, जैसे सब ने बबून के पट्टी की तरह अपने बुल्लों में रगड़ी होती है लिपस्टिक यार, और तमाम खुसरे एक जैसे कपड़े पहन के हाथ में हाथ डाल के लेवल की वीडियो बनाते हैं। और इस पोनी वाले खुसरे पे तो एक थ्योरी भी है। दुनिया के साइंसदान घबरा गए हैं जो बिलावल जरदारी एक थ्योरी लेके आया है। आइंस्टाइन घबरा गया है कि ये लड़का है या लड़की है। लेकिन हाँ साहब, अफसोस की बात, इसका जवाब आप मुझसे पूछ लेते। खुसरा पैंट चोट। इस पोनीदार खुसरे की कसरी तरीन हरकत ये भी है कि ये बबून के पट्टी ऐसे बुल अपने दांतों में लेके अपनी सस्ती खुसराना कसर का इजहार करता है और टैट बनने की कोशिश करता है। लेकिन इस टैट करने वाली हरकत की वजह से बहुत से लोग इसकी तुन के लेते हैं और फिर ये बंदा बोलता है, मुझे किसी की बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। मुझे ये समझ नहीं आती। फिर ये लोग बोलते हैं कि हम इन्फ्लुएंसर्स हैं, और यकीन करें ऐसे बंदों को देख के तो आम रात को लेवल करके सोती है। और फिर ये कहते हैं मुझे किसी की बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर कैसे मैंने नतीजा निकाला कि आपने सुन के अक जाना और मैंने बोल बोल के थक जाना, लेकिन इस बंदे ने अपनी पैनी की से बात नहीं आना, क्योंकि ये बंदा अपनी कसर से मजबूर है। तो गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर नहीं करना तो चल मेरा पुत्र छुट्टी।